बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद अनवर और आप देख रहे हैं बिस्मिल्लाह ऑटोज यूट्यूब चैनल। तो जी दोस्तों, आप देख सकते हैं जैसे इस इंजन के अंदर से शोर बहुत ही ज़्यादा आ रहा था और इंजन के अंदर से बहुत ही ज़्यादा स्मोक आ रहा है और जो ब्लो पैप है उसके अंदर से बहुत ही ज़्यादा मोबाइल बाहर आ रहा था और गाड़ी के इंजन के अंदर से बहुत ज़्यादा स्मेल आ रही थी। ये जो फॉल्ट है किस चीज़ का है और किस चीज़ की वजह से इंजन के अंदर से स्मोक बहुत ही जल्दी आना शुरू हो जाता है और ये इंजन का जो शोर आपने कैसे ख़त्म करना है, बहुत ही कम खर्चे पे इस शोर को हम ख़त्म करेंगे और जो इसका फॉल्ट है ये दूर करेंगे और फॉल्ट को कैसे ट्रेस करना है इसकी कंप्लीट डिटेल दोस्तों आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। तो वीडियो के साथ जुड़े रहिए, इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो इस फॉल्ट को अपने कैसे ट्रेस करना है, इस फॉल्ट को ट्रेस करने के लिए आपको इस गाड़ी का जो हेड स्टैंडर है वो खोलना पड़ेगा। हेड स्टैंडर खोलने का भी बहुत ही आसान तरीका, आपने जो मेन बोर्ड है हेड स्टैंडर का तो वो खोल लेने थे। जैसे वो बोल्ट कौन कौन से, ये तो सबसे पहले आपने कार्बेटर खोल लेना है। कार्बेटर खोलने के बाद जो उसका टैपेट कवर है आपने टैपेट कवर भी खोल लेना है। टैपेट कवर खोलने के बाद जो इस गाड़ी का जो सेंसर है आपने सेंसर को भी बाहर निकालना है। सेंसर बाहर निकालने के बाद जो हेड स्टैंडर है आपने इंजन से कैसे अलहदा करना है उसकी कंप्लीट डिटेल भी आपको देंगे। पहले सबसे पहले दोस्तों आपने जो हेड खोलना है, हेड के ऊपर जो टैपेट घोड़ी है आपने 12 नंबर की घोड़ी राड के में से जो उसके 3 बोल्ट है आपने वो खोल लेना। बोल्ट खोलने टैपेट घोड़ी को बाहर निकाल लेना है। टैपेट घोड़ी खोलने का बहुत ही आसान तरीका, तो आप देख सकते हो टैपेट घोड़ी है वो खुल के बाहर आ चुकी है। उसके बाद जो इसकी पुश राड है आपने पुश राड बाहर निकाल लेना है। पुश राड बिल्कुल ठीक है। जो इंजन के अंदर से दोस्तों शोर आ रहा था वो शोर टैपेट घोड़ी का भी हो सकता है और जो पुश राड है वो ख़त्म हो जाए उनकी वजह से भी शोर आ सकता है। लेकिन इस गाड़ी का जो पुश राड है जो टैपेट घोड़ी है वो बिल्कुल ठीक है। तो जिससे जो गाड़ी के अंदर से शोर आ रहा था, जो इंजन के अंदर से गाड़ी स्मोक दे रही है और जो ब्लो पैप के अंदर से ऑयल बाहर आ रहा है, जो गाड़ी इंजन जो हेड के चारों बोल्ट है वो खुल चुके हैं। बोल्ट खोलने के बाद अपने पेचकस की मदद से जो हेड है उसको बाहर निकाल लेना है। हेड को बाहर निकालने का बहुत ही आसान तरीका, आप देख सकते हैं जो हेड है वो बाहर आ चुका है। हेड बाहर निकालने के बाद आपने इसके वाल जो है वो चेक कर लेने हैं। जो इस गाड़ी के वाल है वो बिल्कुल डैमेज हो चुके हैं। जो बड़े वाला वाल है वो बिल्कुल ख़त्म है और छोटे वाला वाल तकरीबन ठीक है। आपने इसके दोनों वाल जो वो तब्दील करवा लेने हैं। सिलेंडर को इंजन से बाहर निकालने के बाद आपने उसका जो स्लेप है उसको चेक कर लेना। स्लेप के अंदर या सीज तो नहीं कोई लगी हुई है। जो गाड़ी स्मोक मार रही थी, ब्लो पैप इधर से मोबाइल निकालना शुरू कर दिया था, किक के अंदर बिल्कुल प्रेशर नहीं था और इंजन के अंदर से बहुत ही ज़्यादा शोर आ रहा था। वो जो फॉल्ट था वो पिस्टन का फॉल्ट था। जो पिस्टन वो बिल्कुल उड़ चुका है। जो उसका फेस है वो बिल्कुल ख़राब हो चुका है। जिस जगह पे रिंग फिट होते हैं वो वाली जगह बिल्कुल उसकी ख़राब हो चुकी थी, जिसकी वजह से गाड़ी का जो प्रेशर नहीं बन रहा था और इंजन के अंदर से बहुत ही ज़्यादा शोर आ रहा था। तो आप देख सकते हैं जो पिस्टन के जरिए उसके अंदर बहुत ही ज़्यादा कट लग चुका है, जिसकी वजह से इंजन का प्रेशर भी नहीं था और गाड़ी स्मोक मारना शुरू कर दे रही थी और इसकी वजह से जो मोबाइल है वो गाड़ी खाना शुरू कर। ये जो फॉल्ट है किस वजह से होता है दोस्तों, आपकी गाड़ी के इंजन के अंदर जो मोबाइल है वो ज़्यादा चल जाए या मोबाइल 2 नंबर आप अपनी गाड़ी के अंदर डाल लें, उसकी वजह से तो जो पिस्टन का फेस है वो ख़राब हो जाता है। जो पिस्टन है वो ख़त्म हो जाता है और जो वाल है उसके अंदर कचरा आ जाता है, जिसकी वजह से वाल डैमेज हो जाते हैं। गाड़ी का प्रेशर जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। तो इस गाड़ी का जी दोस्तों हमने पिस्टन रिप्लेस कर दिया है। पिस्टन जो हमने नया डाल दिया है और जो इसके हेड के वाल हैं हमने वो भी तब्दील कर दिए हैं। आपने अच्छी क्वालिटी का जो पिस्टन डलवा लेना है, तो आपकी गाड़ी का इंजन का प्रेशर है वो भी ठीक हो जाएगा, जो इंजन की पिक है वो भी बन जाएगी। तो जी दोस्तों, आपने अपनी गाड़ी का जो इंजन ऑयल है वो हर 900 किलोमीटर के बाद तब्दील कर लेना है और इंजन का ज़्यादा पुराना मोबाइल होने की वजह से इंजन का काफ़ी नुकसान हो जाता है। इस नुकसान से अभी बच सकते हैं। इस गाड़ी का हेड सेंटर फिट करने के बाद जो इंजन का साउंड है, जो इंजन की पिक है जी दोस्तों, वो भी आपको चेक करवाएंगे और आप भी अपनी गाड़ी के जैसे कर सकते हैं। तो जी दोस्तों, इस इंजन का जो स्मोक था वो भी ख़त्म हो चुका है। जो ब्लो पैप की तरफ से इंजन का ऑयल बाहर आ रहा था वो भी आना ख़त्म हो गया है। तो जी दोस्तों, इस फॉल्ट को अपनी गाड़ी के अंदर से बहुत ही जल्दी आप निकाल सकते हैं, बहुत ही आसान तरीका। तो जी दोस्तों, मेरी वीडियो पसंद आई, मेरे वीडियो को लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा। आप देखिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा मेरे आने वाली हर नई वीडियो तक पहुँच सके। तो जी दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।